आपके बच्चों को भी केक और आइसक्रीम के तुरंत बाद खांसी शुरू हो जाती है तो ये सिंपल ट्रिक ज़रूर ट्राई करें। बस केक, आइसक्रीम और कोल्ड ड्रिंक के तुरंत बाद उन्हें गर्म पानी दे दो। ल्यूकवार्म भी दे सकते हो, मतलब आप खुद सिप करके देख सकते हो। अगर वो आपको लग रहा है कि पीने जैसा है तो आप उन्हें दे सकते हो बच्चों को, और उन्हें लगभग हाफ से 1 ग्लास जितना आपको पिला देना है। तो ये ट्रिक हमेशा मेरे बच्चों के साथ वर्क कर रही है और मैंने जितने भी पेरेंट्स को रेकमेंड किया है उन सबके साथ ये ट्रिक वर्क कर रही है, तो ज़रूर आपके साथ भी करेगी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, ना खांसी ना टेंशन, बच्चों को भी मजा और माँ को भी सुकून। हैव अ नाइस डे।